आइए दोस्तों, हम अपनी पाठशाला शुरू करते हैं और जानते हैं कि दादी ने हमें कुछ घरेलू नुस्खे सिखाए हैं जो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। जैसे कि हम जानते हैं कि दोस्तों, थोड़ी सी सिर दर्द या खांसी जुकाम होने पर हम तुरंत ही दवा खा लेते हैं जो कि एंटीबायोटिक्स होती है, जो हमारे शरीर में नुकसान पहुंचाती है। इसीलिए हमें ज़्यादातर घरेलू नुस्खों को ही अपनाना चाहिए, जो हम आपके साथ शेयर करेंगे कि दादी माँ ने किन बीमारियों का इलाज किन घरेलू नुस्खों के लिए बताया था। जैसे कि कब्ज़ के लिए अंजीर। अगर आपको कब्ज़ की समस्या रहती है तो अंजीर का सेवन करें। इसके लिए एक अंजीर को रात में थोड़े से पानी में भिगो दें, सुबह इसे अच्छे से चबाकर खा लें और इसके पानी को पी जाए। कुछ ही दिनों में आपकी समस्या दूर हो जाएगी। अंजीर में फाइबर बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है, जो पेट को साफ़ करने में मदद करता है। और दूसरा उपाय, सिर दर्द को तुरंत छूमंतर करने के लिए गाय का घी। सिर दर्द होने पर हम तुरंत पेन किलर ले लेते हैं। अगर आपको सिर दर्द की समस्या हमेशा रहती है तो रोज़ाना अपनी नाक में गाय की शुद्ध घी की 2-2 बूंदें डालें। कुछ ही दिनों में समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। और तीसरा नुस्खा यह है, मस्सों का रामबाण उपाय है प्याज। कुछ लोग मस्से को हटाने के लिए उसे कटवा देते हैं या घर पर ही खुद से काट व फोड़ लेते हैं, लेकिन ऐसा कभी नहीं करना चाहिए क्योंकि इसका इलाज आपकी रसोई में ही उपलब्ध है। जी हाँ, आपकी रसोई में ही उपलब्ध प्याज मस्सों का रामबाण इलाज है। प्याज के रस में मस्सों का वायरस मर जाता है और मस्से जड़ से ख़त्म हो जाते हैं। मस्सों को हटाने के लिए लगातार 20 से 30 दिनों तक प्याज के रस को मस्सों पर लगाएं, या जब भी समय मिले तब प्याज को काटकर मस्से पर रगड़ें। दिन में 2-3 बार ऐसा करें। चलिए बढ़ते हैं चौथे नुस्खे की ओर। खांसी के लिए अदरक या मुलेठी। अगर गले में खराश या सूखी खांसी होने पर पीसी हुई अदरक में गुड़ और घी मिलाकर खाएं। गुड़ और घी के स्थान पर शहद का प्रयोग भी किया जा सकता है। आपको आराम मिलेगा। यह रात को सोते समय मुलेठी के कुछ टुकड़ों को मुंह में रखकर कुछ देर तक चबाते रहें, फिर वैसे ही मुंह में रखकर सो जाएं। सुबह तक गला साफ़ हो जाएगा और गले में दर्द और सूजन से भी आराम मिलेगा। चलिए अब बढ़ते हैं आखिरी और 5वें नुस्खे की तरफ। फटे होठों का इलाज, सरसों का तेल। फटे होठों की समस्या से बचने के लिए आपको होठों पर कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं, बल्कि नाभि में रोज़ाना कुछ बूंदे सरसों का तेल लगाने से होठ नहीं फटते और फटे हुए होठ मुलायम और सुंदर हो जाते हैं। साथ ही आँखों की खुजली और खुश्की में भी आपको आराम मिलता है। तो देर किस बात की, अगर दवाओं से दूरी बनाकर रखना चाहते हो तो आज से ही इन घरेलू नुस्खों को अपनाएं और हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।